इवेंट पे उतरने के बाद मुझे बंदा सपोर्ट हो जाता है। मैं कवर लेकर इसको फाइनली डाउन कर देता हूँ इसको। और यहाँ पर मैं आगे जाता हूँ तो यहाँ पर 2 एनिमी मुझे पीछे वार करते हैं। ये गलती कर देते हैं, किसी से पंगा लिया है स्टारा से फाइटी से। यार ऐसा नहीं होता है। अभी इसके मज़ा चखाता हूँ दोनों को भी। देखते जाओ भाई, देखते जाओ। दोनों ये डाउन हो गए और मेरी आज 1 HP कर दी इन दोनों ने। और फाइनली इन दोनों को मैं मार देता हूँ। यहाँ पर कंप्यूटर किट लगाने के बाद मैं गेम कट करके आगे जाता हूँ। यहाँ पर पत्थर रिकवर लेता हूँ तो मुझे बंदा सपोर्ट हो जाता है, इस दरख्त के पीछे छुपा हुआ है। नेड करता हूँ और नेड से नहीं होता है। फाइनली 2 फायर करने के बाद मर जाता है। और किल कंफर्म करने के बाद यहाँ पर ही मैं गस्ट 1-2 लगाता हूँ तो पीछे से कोई मुझे और आ जाता है बंदा। और यहाँ पे फर्स्ट किट लगाने की कोशिश करता हूँ, बंदा रश करता है और फाइनली मैं फर्स्ट किट यहाँ पर लगा जाता हूँ। और जीवन करते करते यहाँ पे फाइनली मैं इसको डाउन कर देता हूँ यहाँ पे। और फाइनली ये है इधर